अपनी जिंदगी में कभी भी यहाँ पर शोर मत मचा देना। अब देखो, इस देश में एक कानून है संडे क्वाइट नाम से। मतलब संडे के दिन आप इस देश में ऐसा कोई भी काम नहीं कर सकते जिससे शोर मचे और जिससे आपके पड़ोसी या फिर कोई और किसी को परेशानी हो। अब जैसे लॉन साफ करना, पार्टी करना, म्यूजिक बजाना, मतलब कोई भी शोर करने वाली चीज यहाँ पर अलाउड नहीं है। क्योंकि इसका सिंपल रीजन है कि संडे आराम करने के लिए होता है और कोई नहीं चाहता कि छुट्टी वाले दिन कोई उन्हें डिस्टर्ब करे। और इवन अगर फिर भी कोई शोर मचाने वाले काम करता है तो उसके खिलाफ लीगल केस भी हो सकता है। और इस देश का नाम है जर्मनी। अब कमेंट्स में बताओ कि क्या ये कानून सही है या नहीं।